हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल आबिद शेख। तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज जिस प्रॉब्लम के बारे में आप लोगों को बताऊंगा, अगर ये प्रॉब्लम आपके वॉशिंग मशीन में होता है तो आप इसको खुद से ठीक करके दोस्तों 2,000 रुपये तक आप इसमें सेव कर सकते हैं। जी, आपने थंबनेल में सही पढ़ा। आप अगर इसी प्रॉब्लम के लिए किसी टेक्नीशियन को बुलाइएगा दोस्तों, तो वो आपको 2,000 रुपये तक लगभग इसमें खर्च बताएंगे। अगर आप इस प्रॉब्लम को खुद से सॉल्व कीजिएगा तो मात्र 2 रुपये खर्च होंगे दोस्तों। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है हमारे वॉशिंग मशीन में, वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो वीडियो में बने रहे दोस्तों। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये हमारा वॉशिंग मशीन है दोस्तों। तो इसको जब मैं ऑन कर रहा हूँ कपड़े धोने के लिए, तो अजीब टाइप का इसमें साउंड हो रहा है दोस्तों। तो वैसे तो मम्मी इसमें कपड़ा धोती है, तो कभी कभी मैं भी धो लेता हूँ। तो मम्मी जब धोती होगी तो वो उतना नोटिस नहीं की होगी। तो मैं जब इसको ऑन किया दोस्तों, तो इस अजीब टाइप का इसमें साउंड हो रहा है। तो उसको मैंने चेक किया दोस्तों, क्या प्रॉब्लम देखने को मिला वो मैं आपको बताता हूँ। तो इसको मैं चालू करता हूँ, वो आपको दिखाता हूँ। इसमें अजब टाइप का इसमें कुछ साउंड कर रहा है। इसके बैक साइड में इसके गियर बॉक्स में कुछ प्रॉब्लम है, तो वो हमको खोल के दिखाता हूँ पीछे बैक साइड में क्या प्रॉब्लम है। इसके कवर को हमने ओपन कर दिया दोस्तों। ये इसका वॉश मोटर है और ये इसका गियर बॉक्स है दोस्तों, और ये इधर इसका स्पिन मोटर है, कपड़ा सुखाने वाला मोटर। तो ये इसका गियर बॉक्स है। इसके गियर बॉक्स में प्रॉब्लम है दोस्तों। ये इसका गियर बॉक्स बहुत ज़्यादा इसका ये ढक हो चुका है। ये देख सकते हैं, ये इस तरह से आपका लूज नहीं होना चाहिए। ये इसको हिलाइएगा तो आपको पता चलेगा ये आपका बहुत ज़्यादा लूज हो गया है, जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है। तो इसको बेल्ट को हम लोग, ये बेल्ट है हमारा, इस बेल्ट को हम लोग को उतारना होगा। तो इसको इस तरह से नीचे खींच के आप उतार सकते हैं। इस तरह से आप नीचे खींचिएगा तो ये आपका उतर जाएगा। तो ये इस तरह से कीजिएगा तो ये हमारा बेल्ट उतर गया है। तो आप देख सकते हैं ये गियर बॉक्स ये बहुत ज़्यादा लूज है, ये ढक हो गया है। तो प्रॉब्लम हमारा इसी में है दोस्तों। तो इसका ये गियर बॉक्स हमारा ख़राब नहीं है दोस्तों। जैसे कि अगर ये गियर बॉक्स ख़राब होगा आपका गियर बॉक्स, तो ये गियर बॉक्स काला पड़ जाएगा दोस्तों, और इसके नीचे से यहाँ से पानी आने लगेगा। तो ये हमारा गियर बॉक्स ख़राब नहीं है, ये सिर्फ इसका पुल्ली इसका ख़राब है। तो इसको हम लोग खोलते हैं दोस्तों और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। इसको खोलते हैं। ये इधर यहाँ पे लगा हुआ है, नट लगा हुआ है, ये इसका बोल्ट है। तो इसको हम लोग ओपन करते हैं, ओपन करके देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो इसको खोलने के लिए हमको एक इस प्लास चाहिए होगा। इस प्लास से हमको इसको खोलना है दोस्तों। इसको इस तरह से आपको लगा के यहाँ पे एक डाल रेंच चाहिए होगा आपको 10 नंबर का। इसको यहाँ पे इस तरह से यहाँ पे फंसा देना है और इसको यहाँ से आप खोलेंगे दोस्तों। तो इसको मैं आपको खोल के दिखाता हूँ ये इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो ये हमारा ओपन हो चुका है दोस्तों। तो ये हमारा ओपन हो गया है। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है दोस्तों कि ये हमारा ये जो बोल्ट है इसमें प्रॉब्लम है दोस्तों। आप देख सकते हैं ये बोल्ट हमारा ये पूरा इसका घाट यहाँ पे ख़राब हो चुका है। बाकी बात ये इस जगह पे इस सारी जगह ठीक है, ये हमारे यहाँ पे इसका घाट ये ख़राब हो चुका है। तो इसी की वजह से ये हमारे ये जो पुल्ली था ये हमारा ढक था दोस्तों। तो इसको आपको निकाल के दिखाते हैं। तो ये हमारा यही इसी में प्रॉब्लम है दोस्तों। तो ये आपको किसी भी हार्डवेयर दुकान में आपको आसानी से मिल जाएगा दोस्तों। तो ये आपको ज़्यादा 2-4 रुपये लगेंगे इसके लिए। तो ये आपको आसानी से किसी भी हार्डवेयर दुकान में इसको लेके जाइएगा, आपको आसानी से वो आपको मिल जाएगा। तो इसको पुल्ली को हम लोग खोल के दिखाते हैं दोस्तों। इसको आराम से इस तरह से खींचने से आपका ये पुल्ली आपका बाहर आ जाता है। तो ये हमारा ये पुल्ली हमारा ये सही है दोस्तों। इसमें आपका किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये घाट देखना रहता है, ये भी हमारा आपका सही है दोस्तों। और इसका तो इस गियर बॉक्स के इस जगह पे वो हमारा बोल्ट हमारा टाइट होता है दोस्तों। तो ये जो लोहे का है इसलिए चलते चलते हमारा वो ख़राब हो जाता है दोस्तों। तो ये हमारा सही है, इसको भी देखना रहता है, इसमें भी गुना रहता है। तो ये अगर ख़राब हो गया है तो आपको पूरा गियर बॉक्स चेंज करना होगा। ओके, तो ये हमारा सही है। तो प्रॉब्लम हमारा सिर्फ इसी में था। तो ये आपको चेंज कर दीजिएगा तो आपका ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। तो ये हमारे पास ये पहले से एक बोल्ट था दोस्तों। तो ये हमारा बोल्ट इसमें आसानी से लग जाएगा। तो इसको लगा के हम आपको दिखाते हैं। तो इसी तरह का बोल्ट आपको चाहिए होगा। तो इसको हम लोग लगा देते हैं। तो इसको आपको जो हॉल है दोस्तों, इसको आपको सेंटर में मिला के आपको लगाना होगा इस हॉल को, और इसमें जो ये हॉल है ये दोनों को आपको सेंटर में आपको
मिला के आपको लगाना होगा दोस्तों। तो इसको इसमें घुसा के आपको ऊपर पुश कर दीजिएगा तो ये आपका लग जाएगा। सिर्फ आपको इसको लगाना है। तो ये हमारा वाशर है, इसको वाशर में इसको वाशर घुसा के तो इसको बोल्ट को इसमें टाइट करते हैं दोस्तों। तो इसको इस तरह से आप इसमें चढ़ाइएगा तो ये आपका चढ़ जाएगा। इस तरह से आप इसको चढ़ा दीजिएगा दोस्तों। इसको चढ़ाने के बाद एक डाल से 10 नंबर का डाल भी आपको इसमें चाहिए होगा। डाल से इसको टाइट कर दीजिएगा, हो जाएगा। तो ये हमारा अच्छी तरह से टाइट हो गया है दोस्तों। तो देख सकते हैं ये अब हमारा ज़्यादा ढक नहीं है, ये सिर्फ ऊपर नीचे ये हमारा हो रहा है, ये ज़्यादा ढक नहीं है, ये हमारा ठीक हो चुका है दोस्तों। तो इसको बेल्ट लगा के हम लोग देखते हैं। तो बेल्ट चढ़ाने के लिए आपको किस तरह से आप बेल्ट चढ़ा सकते हैं। पहले आपको इसमें आपको मोटर के इस पुल्ली में आपको इसमें लगा देना है। उसके बाद इस तरह से आपको यहाँ पे लगा के इस तरह से आप इसको अंदर की तरफ ठेलिएगा तो ये हमारा लग जाएगा दोस्तों। ये हमारा आसानी से लग गया और ये ढक भी नहीं है, ये हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो अब इसको हम आप लोग चला के दिखाते हैं आप लोगों को। ऑन करते हैं इसके स्विच को। तो ये हमने ऑन कर दिया इसको। तो ये अब चल रहा है दोस्तों। अब उस तरह जैसे पहले साउंड हो रहा था अब वो साउंड हमारा बंद हो चुका है दोस्तों। और ये हमारा पुल्ली भी हमारा सही हो गया है, अब वो प्रॉब्लम नहीं है। तो इस वॉशिंग मशीन में जो प्रॉब्लम था दोस्तों वो प्रॉब्लम हमारा सॉल्व हो चुका है। तो अगर इस तरह का प्रॉब्लम आपके वॉशिंग मशीन में होता है दोस्तों तो आप इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। जैसा कि आप लोगों के वॉशिंग मशीन में बहुत बार पानी ड्रेनेज का भी प्रॉब्लम होता होगा दोस्तों, पानी अच्छे से ड्रेन नहीं होता होगा वॉशिंग मशीन का, तो इस पे भी मैं जल्दी एक वीडियो लाने वाला हूं। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इसी तरह का नॉलेजेबल वीडियो मैं रेगुलरली अपने चैनल पर आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। तो चलिए मिलता है अगली वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय। और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं।